Hello. So finally I'm back. So today I will be doing some kind of, I will be dyeing my hair. And I don't know कि इसके result क्या होगी. This will be my fourth time that I will be doing it. The shade that I want, it's not coming. I have been trying that for more than 3 times. I'm not sure कि ये काम करेगी नहीं करेगी, but fourth time है, let's give it a try. Until I get the shade, I won't give up. Yeah, surely I won't give up. Let's start the day. Show you कि कौन कौन सा ब्रांड का मैं लाई हूँ. पहला जो मेरे फेवरेट है that's Streax. इस बार मैंने डेवलपर एंड Streax के डेवलपर एंड ब्लॉन्डर सब अलग अलग लाई हूँ because if I have to do a lot of experiment then it's better to buy separate so that इसकी quantity बहुत अच्छी है, price भी ठीक ठाक ही है. I like it. Streax will always my favorite. For bleaching के लिए तो Streax is my fab. And for coloring के लिए मैं ये कलर यूज़ करने वाली हूँ, blue color. I was thinking of buying darker shade of blue, but price इसकी नहीं थी, like Streax की नहीं मिली मेरे को, out of stock था शायद, नहीं मिला मेरे को, तो मैंने सोचा यही blue यूज़ कर ही लेते हैं, पता नहीं करें. And then I brought another new brand. I haven't tried this brand, never. It's Birds of Paradyes का है, and I hope ये काम करे. I hope so. काम करे. I love, but its packaging झकास है. But let's see इसके result कैसे. And it's like this. थोड़ी नीचे bluish type की है. मैं क्यों ना एक्सपेरिमेंट करके मेरी बालों की हालत बहुत ख़राब है. But still the little bit damages. ज़्यादा हुई नहीं जितना हम सोचे थे, but थोड़ी ऊपर brownish type की है, नीचे bluish है. This is the shade of my hair. How it has become after doing a lot of trials on my hair. अबे यार, दूसरा क्लास किधर गया? Fuck. होते हैं पैकेट्स में क्वांटिटी कम देती है, और अगर सेपरेट लाओगे डेवलपमेंट एंड ब्लॉन्डर तुम अपने हिसाब से अपने डिज़ायर लेंथ और के हिसाब से आप लोग यूज़ कर सकते हैं. सो मैं आपको प्लान बता देती हूँ कैसा प्लान है मेरा, मतलब मेरा शेड कैसा होगा. लाइक मैं हेयर के मिडल वाला पोर्शन को मैं आई विल बी डूइंग लाइक ब्लू एंड पिंकिश का टाइप ऑफ शेड होगी, नीचे ब्लू होगी, ब्लूइश होगी, और ऊपर पिंक टाइप की होगी. बट वो टोटली पिंक नहीं होगी, इट विल लाइक डार्कर पिंक, लाइक मैजेंटा काइंड ऑफ पिंक होगी. एंड उसके बाद रिमेनिंग जो होगी उसके ये वाला बीच वाला है, नीचे इधर बाल होगी एंड ऊपर बाल होगी, उस जगह में ओनली मैजेंटा आई विल अप्लाई. वेयर माय हेयर इज ब्राउनिश, तो हो सकता है वो जो पिंकिश वाली होगी वो मे बी मैजेंटा डार्कर पिंक हो जाए. वैसा प्लान है मेरी. तो बीच ब्लूइश नीचे होगी, ये वाला जगह पे ब्लूइश होगी, और रिमेनिंग जो बाल बच्ची होगी जहाँ पे ब्राउनिश एरिया है वहाँ पे मैं पिंक कलर लगा दूँगी. बट आई होप कि इट शुड पिंक अपीयर करे, कलर आए, चढ़े पिंक, प्लीज. दैट इज व्हाट आई वांट. कंडीशनर, ग्लव्स, मैनुअल. ओह माय गॉड, पैकेजिंग तो देखो बे. Color is, oof. Can you see the color?
इतनी डार्क है, बट आई होप कि डार्क ही आए। तो अभी ब्लीच करने के बाद ऐसा दिख रहा है। नाउ लेट्स सी कि अप्लाई करने के बाद कैसा दिखेगा। दिखाई क्यों नहीं दे रही है? लगती है कि अलग जगह जाना होगा। फाइनली जिस शेड के लिए मैं पागल हो रही थी, एंड फाइनली गॉट इट. It's not so much pinkish. It's like a magenta kind of color, and I really in love with it. Another thing I feel regret about is that this one. The thing is that इधर पिंक जहाँ पर मैंने ब्लीचिंग किया था वहाँ पे पिंक ऐसा दिखता है, ओके. एंड नीचे मैंने ब्लूइश यूज़ किया था जो स्ट्रिक्स का था. ये क्या हो गया, जो कलर मैंने यूज़ किया था इधर मिक्स हो गया शायद, इसलिए ये डार्कर ब्लू शेड का हो गया. And now it's looking so freaking cool. You can see it. I'm crazy in love with this. I'm in love with it. I am in love with it. Next time मैं यही वाला शेड, यही दो ट्राई मारने वाली हूँ all over my hair. Hope you all like it, and if you really like my shade, to comment in the comment section, and see you in the next video. Bye.